अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने दोस्तों के साथ हूँ और आपको एक ऐसी चीज़ बताऊँगा जो आप में कुछ लोग जानते हैं और कुछ नहीं जानते। और इसका जो पौधा जहाँ से ये मिलती हैं वो ये छोटी छोटी होती हैं। ये मेरे दोस्त भी चुन रहे हैं और अभी आपको मैं चुन के हम दोनों बताएंगे। ये देखिए, ये हमने चुन लिए। जो भी जानता है कमेंट में मैसेज कीजिए नाम। अगर कोई नहीं जानता तो फिर मैं आपको इसके नाम बताऊँगा।